Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. I hope you are fine. Now I deliver the lecture of Miracle of Science, Class 6, Unit number 3. Now open the page number 29. Unit number 3 hai hamare paas. Photosynthesis and respiration in plants. Photosynthesis or respiration kya hai? Iski agar hum overall summary kare, to photo mean light or synthesis mean putting together. Yani ke light jo hai uska process hoga aur plants apni food ko prepare karenge. Respiration kya hai? Breaking down of energy ya food ko wo todenge kis form mein? Energy ki form mein. So respiration and photosynthesis ek dusre se mukhtalif hain. Second pe photosynthesis mein jo process hota hai wo carbon dioxide use hoti hai, water use hota hai aur saath mein sunlight use hoti hai. Jab ye teeno cheeze use hongi to uske reaction mein ye kya banayenge? Glucose aur oxygen. Photosynthesis ka jo process hai wo sirf din ke time hota hai, raat mein jo usme stomatas present hote hain plant leaf mein wo bilkul close ho jate hain, jis wajah se photosynthesis ka process night time mein nahi hota kyunki inhe light ki zarurat hoti hai, sunlight ki zarurat hoti hai, jis wajah se ye process inka night time mein nahi ho sakta. Respiration hai, respiration mein kya hota hai? Glucose aur oxygen ki zarurat hoti hai jiske natije mein wo kya banate hain? Reaction uska hoga, water banayenge, carbon dioxide banayenge aur energy wagaira ye bana dete hain. Aur jo respiration ka process hai wo day or night dono time mein ho sakta hai. इसके अलावा प्लांट जो लीव्स हैं उनकी सरफेस पे स्टोमेटा प्रेजेंट होते हैं. स्टोमेटा किस लिए होते हैं? फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस करवाने के लिए प्रेजेंट होते हैं. ये स्मॉल पोर्स हैं जो कि क्यूटिकल पर प्रेजेंट हैं ताकि गैसेस वगैरह का एक्सचेंज करवाया जा सके प्लांट्स में. इसके अलावा रूट्स प्रेजेंट हैं जो प्लांट के पार्ट्स हैं, रूट्स, स्टेम, लीव्स वगैरह. रूट्स का क्या काम है? रूट हेयर्स प्रेजेंट होती हैं जो कि सॉइल के अंदर फिट होती हैं और सॉइल से ये क्या करती हैं? वाटर और मिनरल वगैरह को ये ट्रांसपोर्ट करवाती हैं पूरे प्लांट में. इसके अलावा जाइलम और फ्लोएम प्रेजेंट होता है प्लांट्स में जो कि वेंस के तौर पर काम करता है. जाइलम का क्या काम है? ये वाटर को ट्रांसपोर्ट करवाएगा. और फ्लोएम का क्या काम है? ये मिनरल वगैरह को सॉइल से पूरे प्लांट में ट्रांसपोर्ट करवाने में हेल्प करता है. अगर इनको कलेक्टिवली कहा जाए तो वैस्कुलर बंडल कहलाएगा. नाउ ओपन द पेज नंबर 30. Most of our food come from green plants. बहुत ज़्यादा जो food है वो कहाँ से हमें मिलती है? Green plants से. That have seed or from animals that eat these plants. Animals क्या करते हैं? कुछ plants पे seeds होते हैं जो वो खाते हैं और इसके अलावा जो हम vegetables वगैरह खा रहे हैं वो भी plants के तौर पर ही काम करती हैं. We know, हम जानते हैं that plants have roots, के plants में roots भी होती हैं, उनकी stem भी है और leaves वगैरह भी present होती हैं, and that each of these parts has something to do with the making of food. और ये सारे जो parts हैं ये हिस्सा लेते हैं किस चीज़ में? Food prepare करवाने में. Inside the covering of a seed, seed के बिल्कुल अंदर वाली side पे there is a tiny young plant, एक छोटा सा young plant, baby plant present होता है with food stored around it, जिसने अपने इर्द गिर्द food को store किया होता है. When the plant start growing, जब वो plant grow करना शुरू होता है, जो baby plant था, seed के अंदर plant था, जब वो grow करना शुरू होगा, the covering burst, तो जो उसकी covering होती है, वो फट जाती है. Roots push down into the soil, जो उसकी roots हैं वो soil में चली जाती हैं, मट्टी में चली जाती हैं, क्योंकि उन्होंने water की absorption करवानी थी, minerals की absorption करवानी थी, तो roots का काम ही ये है कि वो soil में जाएगी. और जो उसकी stem और leaves होंगी वो push कर जाएंगी कहाँ पे? Up into the air, हवा की तरफ move कर जाएंगी, क्योंकि वहाँ से उन्हें gases वगैरह चाहिए, sunlight चाहिए अपना photosynthesis का process करवाने के लिए.
द फूड स्टोर इन द सीड, जो फूड है वो स्टोर होती है सीड्स में, इज सून यूज्ड अप, और जब उन्हें ज़रूरत होगी वो उसको यूज़ कर सकते हैं. टू कीप ऑन ग्रोइंग द प्लांट मस्ट मेक इट्स ओन फूड, और प्लांट्स को ग्रो करने के लिए फूड की ज़रूरत होती है. Where does it get the material to do this? इन्हें किस material की ज़रूरत होती है? They must come from the soil or the air or both. इन्हें soil से भी अपने nutrients मिल रहे हैं और air से भी मिल रहे हैं. To make carbohydrate, carbohydrate बनाने के लिए green plant must have material. इन्हें किसी material की ज़रूरत है that contain the three element. और वो तीन element हैं, कौन कौन से हैं? Carbon, hydrogen और oxygen. इन द सॉइल अराउंड द रूट्स, जो रूट्स हैं उनके इर्द गिर्द सॉइल प्रेजेंट है, मट्टी प्रेजेंट होती है. देयर इज़ वाटर, इसके अलावा पानी उसमें मौजूद होता है. अ कंपाउंड ऑफ हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, हाइड्रोजन भी प्रेजेंट है और ऑक्सीजन भी प्रेजेंट है. अराउंड द स्टेम एंड लीव्स, स्टेम और लीव जो कि हवा में थे उन्हें वहाँ पर हवा और गैसेज वगैरह मिल रहे हैं. वन ऑफ द गैसेज इन द एयर इस कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड की उन्हें ज़रूरत होती है. और जो ऑक्सीजन है उनकी बॉडी में एज अ रॉ मटेरियल काम कर रहा है, ऑक्सीजन को वो बॉडी से रिमूव कर देते हैं. और प्लांट्स को कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत होती है, अ कंपाउंड ऑफ कार्बन एंड ऑक्सीजन. ऑक्सीजन को बिल्कुल माइनर से अमाउंट में इन्हें चाहिए होती है, इससे ज़्यादा नहीं चाहिए. कार्बन डाइऑक्साइड जो है इन्हें ज़्यादा अमाउंट में चाहिए होती है. From green plants, जो green color के plants हैं we can get carbohydrate. हम उनसे क्या ले सकते हैं? Carbohydrate लेते हैं, fats लेते हैं, protein, mineral, water and vitamins. All these type of food are compound. Sugar and starch are different compound but they are both carbohydrate. Sugar और starch अगर collectively ये कहा जाए तो ये carbohydrates बना देते हैं. They are made from the same three element, same तरह के तीन elements हैं जैसे carbon, hydrogen और oxygen हैं. Let's move the page number 31. How is food made in a green leaf? Green leaf जो हैं उनमें food किस तरह से बनती है? तो हमने स्टार्ट में जब समरी की थी तो समरी में ही बताया था कि फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस है जो कि फूड प्लांट्स जो हैं वो अपनी फूड को प्रिपेयर करते हैं. उस प्रोसेस को हम फोटोसिंथेसिस बोल देते हैं. द प्रोसेस बाय विच ग्रीन प्लांट मेक देयर फूड इज कॉल्ड फोटोसिंथेसिस. जो प्लांट्स अपनी फूड को प्रिपेयर कर रहे हैं इस सारे प्रोसेस को हम फोटोसिंथेसिस बोल देंगे. फोटो मीन लाइट और सिंथेसिस मीन पुटिंग टुगेदर. फोटो मीन्स लाइट हो गया यहाँ पे और सिंथेसिस मीन पुटिंग टुगेदर. सो फोटोसिंथेसिस मीन पुटिंग टुगेदर बाय लाइट. फॉर फोटोसिंथेसिस टू टेक प्लेस अ प्लांट मस्ट हैव अ फोर थिंग्स. तो प्लांट को फोटोसिंथेसिस के लिए चार चीज़ों की ज़रूरत है. तो किस चीज़ की ज़रूरत होगी? कार्बन डाइऑक्साइड की, वाटर, क्लोरोफिल एंड लाइट. अगर ये चारों चीज़ें मौजूद नहीं हैं तो प्लांट फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकते, यानी वो अपनी फूड को प्रिपेयर नहीं कर सकते. अगर उनकी फूड प्रिपेयर नहीं होगी तो प्लांट्स मुरझाना शुरू हो जाएंगे, येलोइश होना शुरू हो जाएंगे. द पार्ट ऑफ द रूट दैट टेक इन वाटर, रूट का क्या काम है? रूट जो है वो वाटर को एब्जॉर्ब करवाने में हेल्प करती है, जो कि रूट के आगे रूट हेयर्स प्रेजेंट होती हैं और रूट हेयर्स ज़्यादा सरफेस एरिया पे फैली होती हैं, जो कि क्या करवाती हैं? पानी को ज़्यादा से ज़्यादा एब्जॉर्ब करवाती हैं. रूट हेयर कवर एन इंच और टू जस्ट बिहाइंड द टिप ऑफ ईच रूट. दे आर न्यूमरस, ये बहुत ज़्यादा होती हैं एंड दे एब्जॉर्ब द नीडेड मटीरियल. और जितनी इन्हें ज़रूरत थी मटीरियल की उतनी मटीरियल को ये एब्जॉर्ब करती हैं, चाहे वो वाटर है या चाहे वो मिनरल्स हैं. After water and dissolved minerals from the soil enter the roots. अब जो dissolved minerals थे और water थे roots ने उसको क्या करना है? अपने पास तो उसने रखना नहीं, उसको ऊपर plant की तरफ भिजवाना शुरू हो जाए, क्योंकि जो leaves हैं leaves के अंदर photosynthesis का process होता है. They are carry up to the leaves. ये leaves की तरफ उसको भिजवाएगा. Where food is made, जहाँ पे food prepare होनी थी. Food कौन सी थी? Photosynthesis. Then the food is carried down to the stem and roots. जो food है वो stem और roots की तरफ, roots जो है वो stem की तरफ भिजवाना शुरू कर देंगे. Plants have a systematic way of carrying material through it. The water carrying tube, पानी को जो carry करने के लिए tubes present होती हैं वो xylem vessels हैं. और जो food को या minerals को
कैरी करने के लिए ट्यूब्स प्रेजेंट होती हैं, वो फ्लोएम सीव ट्यूब्स हैं और अरेंज्ड इन बंडल्स। ये बंडल्स की फॉर्म में इनको अरेंज किया होता है ताकि जाइलम अपना जो फंक्शन है वो रोल प्ले करे और जो फ्लोएम है वो अपना फंक्शन रोल प्ले करे। If you look carefully at a green leaf, अगर आप एक सब्ज पत्ते को बड़ा carefully देखते हैं, you will see that, तो आप देखेंगे it has veins running through it, तो उसके अंदर जो veins हैं वो हमें नज़र आएंगी। These veins are bundle of xylem, वही जो veins हैं वो xylem और phloem हैं। xylem जो water की transport करवा रहा था, phloem जो minerals की transport करवा रहा था या food की transport करवा रहा था। और वो लीफ के ऊपर वेंस के तौर पर काम करती हैं क्योंकि रूट से लीव्स तक ये सारा वाटर और मिनरल वगैरह जाना है। विच फॉर्म अ फ्रेमवर्क दैट हेल्प टू होल्ड द लीव आउट इन द सनलाइट एंड दे आल्सो कैरी मटेरियल टू एंड फ्रॉम द लीव। अब ये सनलाइट से सन से लाइट वगैरह लेगा और क्या करेगा, अपना मटेरियल बनाना शुरू कर देगा लीव्स के अंदर। नाउ ओपन द पेज नंबर 32। स्ट्रक्चर ऑफ लीव, लीव का स्ट्रक्चर किस तरह से होता है, इसकी साख्त कैसी है। जब लीव की कटिंग की जाएगी तो अगर हम इसको माइक्रोस्कोप में देखेंगे तो ये लीव हमें कैसा नज़र आएगा, इसका इंटरनल स्ट्रक्चर कैसा होगा, इसके अंदर क्या क्या प्रेजेंट है और उनके फंक्शन क्या हैं। If you look at a thin slice of a leaf through a powerful microscope, you will see the following structure. अगर हम एक लीव को काटते हैं, उसके स्लाइस लेते हैं, बिल्कुल थिन सा, बारीक सा उसका स्लाइस लेते हैं, पतला सा, तो हम लोग उसको माइक्रोस्कोप में देखें तो हमें उसकी वैक्सी क्यूटिकल नज़र आएगी, जो उसकी अपर लेयर है, जो लीव की ऊपर वाली ग्रीन कलर में हमें लेयर नज़र आ रही होती है उसको क्यूटिकल बोलते हैं। उसके बिल्कुल नीचे वाली साइड पे अपर एपिडर्मिस प्रेजेंट होगी, पैलिसेट प्रेजेंट होगा, जो कि हमने यूनिट नंबर 2 में भी पढ़ा था पैलिसेट के बारे में। उसके बाद उसकी वेंस प्रेजेंट होंगी, वेंस उसके अंदर कौन सी हैं, जाइलम और फ्लोएम, क्योंकि इसके अंदर तो ब्लड का सर्कुलेटरी सिस्टम तो है ही नहीं, तो इसमें जो वेंस हैं वो जाइलम और फ्लोएम के तौर पर काम करेगी। ब्लड को ट्रांसपोर्ट नहीं करवाया जाता प्लांट में, बल्कि उसके अंदर वाटर और मिनरल्स वगैरह को ट्रांसपोर्ट करवाया जाएगा। इसके अलावा उसमें स्पॉन्जी मेसोफिल प्रेजेंट होगी, और मेसोफिल का क्या काम है, ये प्लांट्स को फोटोसिंथेसिस करवाने में हेल्प करती है। नेक्स्ट पे अब हम पढ़ेंगे कि प्रोसेस होता किस तरह से है फोटोसिंथेसिस का, जो प्लांट्स हैं वो अपनी फूड को प्रिपेयर किस तरह से कर रहे हैं। एयर कंटेनिंग कार्बन डाइऑक्साइड, हवा में कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद है, गेट्स इनटू द लीव थ्रू मिलियन ऑफ स्टोमेटा, और जो लीव्स हैं उसके ऊपर मिलियंस स्टोमेटा प्रेजेंट होते हैं। स्टोमेटा क्या थे, छोटे छोटे होल थे जो कि लीव की सरफेस पे प्रेजेंट हैं, और ये किस लिए काम आते हैं, गैशियस को एक्सचेंज करवाने में। द एयर देन गोज इनटू द स्पेस बिटवीन द सेल्स दैट मेक फूड, और हवा जो है उन स्पेसिस में जाएगी और वहाँ पर फूड को प्रिपेयर करवाने में हेल्प करेगी। वाटर एंड मिनरल कम फ्रॉम द सॉइल, वाटर और मिनरल कहाँ से आ रहा है, सॉइल से आ रहा है, मिट्टी से आ रहा है। द कार्बन डाइऑक्साइड डिजॉल्व इन द वाटर, कार्बन डाइऑक्साइड वाटर में डिजॉल्व हो जाएगी, मिक्स हो जाएगी ऑन द सेल वॉल एंड पासिस इन टू द सेल विद द वाटर, और वाटर जहाँ जहाँ पे मूव करेगा प्लांट के अंदर वहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड भी मूव करती जाएगी। द सेल्स दैट मेक फूड कंटेन द ग्रीन मटीरियल, जो सेल्स हैं वो ग्रीन मटीरियल बनाते हैं, और उस ग्रीन मटीरियल को क्लोरोफिल कहा जाता है, जिस वजह से प्लांट्स ग्रीन नज़र आते हैं। अगर प्लांट्स ग्रीन नहीं हैं तो इट्स मीन उसमें क्लोरोफिल मौजूद नहीं था। इनसाइड अ लीव, लीव के अंदर द सेल दैट कंटेन क्लोरोफिल मेक कार्बोहाइड्रेट, क्लोरोफिल क्या करवाता है, कार्बोहाइड्रेट बनवाना शुरू करेगा। दिस इज़ अ केमिकल चेंज विच कैन ओनली टेक प्लेस इन द प्रेजेंस ऑफ लाइट, और ये बगैर लाइट के क्लोरोफिल नहीं बन सकता। कार्बन डाइऑक्साइड इसमें यूज होगी और साथ में वाटर यूज होगा, ये दोनों मिलके क्या बनाएंगे, ग्लूकोज बनाएंगे, साथ में ऑक्सीजन बनाएंगे। ऑक्सीजन इनकी बॉडी में एज अ रॉ मटेरियल काम करती है, इतनी ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं है, जितनी अमाउंट में उन्हें ज़रूरत होगी उतनी अमाउंट में वो उसको ऑक्सीजन को ले लेंगे, बाकी उसको एनवायरनमेंट में या एयर में भिजवा देंगे, जिसको हम ह्यूमंस या एनिमल्स यूज़ करते हैं ऑक्सीजन वगैरह को। ग्लूकोज मेड इन लीव्स, ग्लूकोज लीव्स में बनती है, पत्तों में बनती है, इज चेंज्ड इनटू स्टार्च, ग्लूकोज
चेंज हो जाता है किस फॉर्म में, स्टार्च की फॉर्म में। डायरेक्ट वो बॉडी में स्टोर नहीं करते ग्लूकोज को, बल्कि उसको स्टार्च में कन्वर्ट करके अपने सेल्स में या अपने बॉडी के पार्ट्स में स्टोर कर लेते हैं, और जब उन्हें ज़रूरत होती है ग्लूकोज की, उस स्टार्च को वो कन्वर्ट करते हैं ग्लूकोज में और दोबारा उसको यूटिलाइज कर लेंगे। How leaves are suited for photosynthesis? किस तरह के leaves suited हैं photosynthesis के लिए? अब हर तरह के leaves भी जो हैं वो photosynthesis नहीं कर सकते, कुछ specific तरह के leaves हैं जो कि photosynthesis में part लेंगे। Many leaves are broad, कुछ पत्ते ऐसे होते हैं जो बहुत चौड़े होते हैं and flat, so that they can absorb plenty of light, तो ये बहुत ज़्यादा light को absorb करेंगे, क्योंकि अगर leaves broad होंगे, बहुत चौड़े होंगे, तो उस पर stomata भी बहुत ज़्यादा present होंगे। जितने ज़्यादा stomata उस पर present होंगे, उतने ज़्यादा gases का exchange होगा, उतना ज़्यादा photosynthesis का process होगा, और वो बहुत ज़्यादा उसमें food को store कर सकेंगे। They are thin, बहुत बारीक होनी चाहिए लीव्स, दैट कार्बन डाइऑक्साइड कैन रीच इन द इनर सेल इजीली, ताकि जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो सेल्स के अंदर इजीली जा सके। देर आर लॉट्स ऑफ स्टोमेटा, उसके अंदर स्टोमेटा भी बहुत ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं ऑन द अंडर साइड ऑफ द लीव, विच अलो गैशियस एक्सचेंज, जो के गैसेस को एक्सचेंज करवाने में हेल्प करेंगे। They have a system of veins, veins का इसके अंदर system था, xylem और phloem का था, carry water, जो कि water को carry करवाएंगे to the photosynthesis cells and carry the food away, और food के लिए water के लिए veins का system present है। Leaves change color in autumn, जो autumn season है leaves तब अपना color change करते हैं, because क्योंकि plant slow down the process of photosynthesis, क्योंकि autumn season में जो plants हैं उनका process बहुत ज़्यादा slow हो जाता है photosynthesis का, जिस वजह से उनमें chlorophyll भी बहुत कम होना शुरू हो जाता है। जब photosynthesis नहीं हुई तो chlorophyll भी उसके अंदर कम था, और जो leaves हैं या plants हैं वो yellowish होना शुरू हो जाते हैं। यहाँ पे स्टोमेटा की डायग्राम दिखाई गई है, सेंटर में पोर प्रेजेंट है जो कि गैशियस को एक्सचेंज करवाने में हेल्पफुल है। इसके अलावा यहाँ पे एक स्टोमेटा दिखाया गया है, इसी तरह के मिलियंस ऑफ स्टोमेटा प्रेजेंट होते हैं लीव की सरफेस पे। नेक्स्ट पेज नंबर 33, हाउ प्लांट यूज द ग्लूकोज दे मेक, जो उन्होंने ग्लूकोज बनाई थी प्लांट्स ने, वो उसको किस तरह से अब यूज करेंगे या बनाएंगे। ग्लूकोज दैट इज मेड इन द ग्रीन पार्ट ऑफ द प्लांट, ग्लूकोज कहाँ पे बनती है, जो प्लांट का ग्रीन पार्ट था, ग्रीन पार्ट कौन सा था उनका, जो लीव्स वगैरह थे। ऑफ द प्लांट इज यूज बाय द प्लांट फॉर प्रोड्यूसिंग एनर्जी फॉर ग्रोथ, एनर्जी के लिए इन्हें ग्लूकोज की जरूरत है और ग्रोथ के लिए ज़रूरत है। इट इज़ ऑल्सो चेंज इन टू स्टार्च, ग्लूकोज को ये डायरेक्ट फॉर्म में नहीं स्टोर करेंगे, बल्कि उसको स्टार्च की फॉर्म में अपनी बॉडी में स्टोर कर लेंगे, ऑयल की फॉर्म में भी स्टोर कर सकते हैं इन द स्टेम, अपने तने में, रूट्स में या फ्रूट्स में या सीड्स में, किसी भी पार्ट में वो उसको स्टोर कर सकते हैं, लेकिन डायरेक्ट ग्लूकोज को नहीं करेंगे बल्कि स्टार्च को वो स्टोर करेंगे। When it is needed, it is changed back into glucose. और जब इन्हें उसकी ज़रूरत होगी ग्लूकोज की, जो उन्होंने ग्लूकोज को स्टार्च में कन्वर्ट किया था, उसको दोबारा से वो ग्लूकोज में कन्वर्ट करके तो उसको यूटिलाइज कर लेंगे। Some is used in making cellulose. कुछ तो उसको सेलुलोज में कन्वर्ट कर देंगे स्टार्च को, किस चीज़ के लिए, अपनी न्यू सेल्स बनाने के लिए। कुछ जो हैं वो इसके साथ मिलके मिनरल्स एंड यूज टू मेक प्रोटीन, वो प्रोटीन बना देंगे, एंड अदर थिंग प्लांट नीड फॉर ग्रोथ, और बाकी जो ग्लूकोज या स्टार्च वगैरह होगी उसको प्लांट की ग्रोथ में यूज़ कर लिया जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास पेज नंबर 34, रेस्पिरेशन इन ग्रीन प्लांट्स। इससे पहले हमने पढ़ा फोटोसिंथेसिस ग्रीन प्लांट्स में किस तरह से होती है, और यहाँ पे है रेस्पिरेशन इन ग्रीन प्लांट्स। रेस्पिरेशन हमने पढ़ा था, ब्रेकिंग डाउन ऑफ फूड, फूड की ब्रेकिंग डाउन होती है, और किस चीज़ के लिए, एनर्जी प्रोवाइड करने के लिए, और ये डे और नाइट दोनों टाइम में था। फोटोसिंथेसिस का हमने पढ़ा था कि वो ओनली डे टाइम में होता है, नाइट टाइम में नहीं होता, क्योंकि उन्हें सनलाइट की ज़रूरत होती है, तो सनलाइट जब उन्हें नहीं मिलती तो जो प्लांट्स के अंदर फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस है वो रुक जाता है।
Like all living things, green plant respire all the time. Green plants के अंदर वो कह रहे हैं respiration का time जो है वो हर वक्त हो रहा होता है, मतलब day और night दोनों time में. Respiration is the process, ये एक ऐसा process है leading to the chemical breakdown, जिसमें chemicals की breakdown होती है of food material to provide किस चीज़ के लिए, energy के लिए, for living things. This process occur inside the living cell. ये living cells के अंदर process हो रहा होता है respiration का of plants and animal. Plants और animals दोनों में होता है. Therefore, it is called internal or cellular respiration. इस वजह से हम लोग इसको internal भी बोल सकते हैं या cellular respiration भी बोल सकते हैं. Respiration in plants is a continuous process. ये एक मुसलसल चलने वाला process है, रुकता नहीं है ये process. It occur throughout the day and night. Oxygen from the air enter. Oxygen जो है वो air से enter होगी stomata में and diffuses into tissues and cells of plant after dissolving in the film of water present around the cell. जो कि cells के इर्द-गिर्द films present थी, उसके through ये cells में enter होना शुरू होगा. Inside the cell के अंदर side पे this oxygen oxidizes the carbohydrate and other organic compound. Oxygen direct नहीं use होगी, बल्कि वो oxidize हो जाएगी किस form में, carbohydrates की form में और organic compound की form में. Into carbon dioxide and water to produce energy हासिल करने के लिए. Some of the carbon dioxide produced by respiration is used in the process of photosynthesis. कुछ respiration का जो process में carbon dioxide वगैरह होगी वो use हो जाएगी किस चीज़ के लिए, photosynthesis के लिए. The rest of the carbon dioxide and some water vapor collect in the air species from where they pass out from the leaf throughout the stomata. जो कि stomata के through leaves के अंदर enter हुए थे वहाँ पे वो जाके collect हो जाएंगे और अपना process start कर देंगे. Gaseous exchange in plant is not very evident. Gaseous का जो exchange है, तबादला होता है जो gases का, वो इतना evident नहीं है during the daytime. At the product of respiration, carbon dioxide and water are utilized in photosynthesis during daylight. जो carbon dioxide और water वगैरह utilize होने थे photosynthesis में, वो daylight में होंगे, night time में नहीं होंगे, dark में ये process नहीं होगा. यहाँ पे next बताया गया है हमें कि photosynthesis और respiration में difference क्या है, यानी इनमें फ़र्क क्या है दोनों में, किस तरह से ये एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं. Photosynthesis में क्या होता है, carbon dioxide and water are used to make food and oxygen. वहाँ पे carbon dioxide और water को use किया जाता है photosynthesis के process में, और food बनाई जाती है. Food कौन सी थी, जो chlorophyll वगैरह या green pigmentation थी, और इसके अलावा oxygen बनाई जाती है. Respiration में क्या होता है, food and oxygen, फूड को और ऑक्सीजन को यूज़ किया जाता है वाइल कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर आर प्रोड्यूस. यहाँ पे क्या बन रहा था हमारे पास, फूड बन रही थी साथ में ऑक्सीजन बन रही थी, लेकिन रेस्पिरेशन में क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड बनेगी और साथ में वाटर प्रोड्यूस होगा. During the process, energy is stored in the food. इस process में, photosynthesis के process में क्या होता है, हम energy को store कर सकते हैं. Respiration में क्या होता है, इसमें energy release की जाती है, remove की जाती है, इसमें respiration में energy को store नहीं किया जाता. थर्ड है फोटोसिंथेसिस में, ऑक्सीजन इज़ रिलीज्ड, क्योंकि ऑक्सीजन इनकी बॉडी में रॉ मटेरियल के तौर पर काम कर रहा था, तो ये उसको एयर में रिलीज कर देते हैं. विच इज़ यूज्ड बाय ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म, जिसमें इसको सारे जिंदा जानदार ऑक्सीजन यूज़ करते हैं. रेस्पिरेशन में थर्ड पार्ट है, कार्बन डाइऑक्साइड इज़ रिलीज्ड, यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है, विच इज़ यूज बाई प्लांट टू मेक फूड. फोटोसिंथेसिस में अगर देखा जाए तो ऑक्सीजन को प्लांट्स रिलीज़ कर देती हैं, क्योंकि वो उनकी बॉडी में एज अ रॉ मटेरियल काम कर रही थी, और उसको हम यूटिलाइज़ करते हैं, मतलब ह्यूमंस या ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स. लेकिन रेस्पिरेशन में क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो एज अ रॉ मटेरियल काम कर रही थी, इसलिए वो कार्बन डाइऑक्साइड जो थी हम लोग उसको रिलीज़ कर देते हैं, और जो प्लांट्स हैं वो उसको यूटिलाइज़ करते हैं. जिस तरह हम लोग प्लांट से ऑक्सीजन ले रहे हैं, प्लांट्स हमसे कार्बन डाइऑक्साइड ले रहे हैं. फोर्थ पार्ट है, इट टेक्स प्लेस ओनली इन डे टाइम. फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस सिर्फ डे टाइम में होगा, और रेस्पिरेशन का इट टेक्स प्लेस ऑल द टाइम, ये हर टाइम में रेस्पिरेशन का प्रोसेस होता रहता है. नेक्स्ट है फोटोसिंथेसिस में,
ये प्रोसेस होगा किस तरह से, इसका रिएक्शन कैसे होगा, इक्वेशन इसकी क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर और साथ में सनलाइट, ये तीनों जब कंबाइन होंगे मिलेंगे तो ये क्या बनाएंगे, ग्लूकोज बनाएंगे। ग्लूकोज इनके लिए क्या था, फूड मटेरियल था जिसको ये अपनी बॉडी में स्टोर करते हैं अपनी ग्रोथ के लिए, एनर्जी के लिए। और साथ में ऑक्सीजन थी, ऑक्सीजन जो कि रॉ मटेरियल के तौर पर काम कर रही थी। रेस्पिरेशन में जो इक्वेशन इसकी बनेगी वो किस तरह से होगी, ग्लूकोज और ऑक्सीजन जब दोनों मिलेंगे वो क्या बनाएंगे, वाटर साथ में कार्बन डाइऑक्साइड और प्लस एनर्जी वगैरह ये बनाएंगे। और जो कार्बन डाइऑक्साइड थी वो प्लांट्स के लिए ज़रूरी थी तो जिसको रिलीज किया जाता है, ह्यूमंस या लिविंग ऑर्गेनिज्म रिलीज करेंगे। नेक्स्ट है हमारे पास पेज नंबर 35। ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड हमारी बॉडी को या हमारा जो एनवायरनमेंट है, नेचर है, उसको किस तरह से बैलेंस रखते हैं, ना ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा होगी ना कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा होगी, बल्कि ये दोनों मेंटेन किस तरह से रहती हैं और साथ में नेचर को जो फितरत है, माहौल है, एनवायरनमेंट है, उसको किस तरह से ये मेंटेन करवाने में हेल्प करती हैं या उसको बैलेंस रखती हैं। बोथ एनिमल्स एंड प्लांट्स रेस्पायर, एनिमल्स और प्लांट्स दोनों रेस्पायर करते हैं, जो सांस लेने का प्रोसेस है, दे टेक इन ऑक्सीजन, ऑक्सीजन लेते हैं एंड गिव आउट कार्बन डाइऑक्साइड। तो ह्यूमंस क्या करते हैं, एनिमल्स या हम अगर देखें खुद को तो हम ऑक्सीजन इनहेल कर रहे हैं यानी अंदर लेके जा रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल कर रहे हैं गिव आउट यानी कि प्लांट्स को दे रहे हैं या हम उसको एनवायरनमेंट में दे रहे हैं। रेस्पिरेशन अकर थ्रू आउट द डे एंड नाइट, रेस्पिरेशन का प्रोसेस डे और नाइट दोनों टाइम में होता है, प्रोवाइडिंग द प्लांट विद अ सप्लाई ऑफ एनर्जी, किस चीज़ के लिए, प्लांट्स को एनर्जी सप्लाई करने के लिए। फोटोसिंथेसिस कैन ओनली अकर ड्यूरिंग सनलाइट, फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस सिर्फ डे टाइम में होता है क्योंकि इन्हें सनलाइट की ज़रूरत थी, सो इट स्टॉप एट नाइट, तो नाइट टाइम में ये बिल्कुल स्टॉप हो जाएगा क्योंकि डार्क में ये अपना फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस नहीं कर सकते। मतलब फोटोसिंथेसिस जो वर्ड था, फोटो मीन लाइट था, तो बगैर लाइट के, सनलाइट के बगैर ये तो प्रोसेस पॉसिबल ही नहीं है ना नाइट में, जब उसका नाम ही फोटो रखा गया है। अ प्रोडक्ट ऑफ रेस्पिरेशन इज कार्बन डाइऑक्साइड, रेस्पिरेशन में जो प्रोडक्ट होगा वो कार्बन डाइऑक्साइड होगा। दिस कैन बी यूज डायरेक्टली बाय द प्लांट्स इन फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस में प्लांट्स इसको जो डायरेक्टली यूज कर लेते हैं। हाउएवर ड्यूरिंग द डे, डे टाइम में फोटोसिंथेसिस कैन बी गोइंग 10 और इवन 20 टाइम फास्टर देन रेस्पिरेशन, फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस इतना फास्ट होता है कि वो रेस्पिरेशन से 10 टू 20 टाइम ज़्यादा हो सकता है। सनलाइट में ये इतना या लाइट की इंटेंसिटी में ये इतना ज़्यादा अपने रेट को फास्टर कर लेते हैं, ये डिपेंड करता है लाइट पे, जितनी लाइट की इंटेंसिटी अच्छी होगी, ज़्यादा होगी सनलाइट की इंटेंसिटी, उतना ही प्रोसेस इसका ज़्यादा फास्टर होगा। सो द स्टोमेटा मस्ट स्टे ओपन, जो स्टोमेटा है वो ओपन रहते हैं डे टाइम में, सो दैट द प्लांट हैज़ इनफ कार्बन डाइऑक्साइड, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा एयर से कार्बन डाइऑक्साइड को रिसीव कर सकें या अपनी प्लांट बॉडी में ले जा सकें, मोस्ट ऑफ विच डिफ्यूजिज इन फ्रॉम द एक्सटर्नल एटमोसफियर। फोटोसिंथेसिस एंड रेस्पिरेशन वर्क इन अपोजिट वे, दोनों सेम काम नहीं करते बल्कि ये एक दूसरे से अपोजिट वे में काम करते हैं। अगर फोटोसिंथेसिस ऑक्सीजन रिलीज कर रहा है तो रेस्पिरेशन में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होगी, यानी ये दोनों एक दूसरे से ऑपोजिट हैं। टू चेंज द अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड इन द एयर इन नेचर, अगर फितरत में देखा जाए द अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन एंड द अमाउंट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड इन द एयर मस्ट स्टे इन द सेम प्रोपोर्शन, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन दोनों सेम प्रोपोर्शन में हैं, यानी कि इन्होंने बैलेंस तो करना ना नेचर को, तो किस तरह से ये बैलेंस करते हैं नेचर को, इसी तरह से बैलेंस करेंगे कि ये दोनों सेम प्रोपोर्शन में यानी एक खास अमाउंट में होंगे, फॉर लिविंग थिंग टू बी हेल्दी, ताकि लिविंग थिंग्स को जो जिंदा जानदार हैं उन्हें हेल्दी रखा जा सके। फोटोसिंथेसिस एंड रेस्पिरेशन हेल्प टू कीप द कंपोजिशन ऑफ एयर द सेम ओवर लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, तो इस तरह से ये हमारे एनवायरनमेंट को, हमारे एटमॉस्फेयर को मेंटेन रख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास पेज नंबर 38-39, एक्सरसाइज है इसकी, चूज द करेक्ट आंसर्स एक्सरसाइज है। फर्स्ट हमारे पास जो MCQ है, द रॉ मटेरियल नीडिड फॉर फोटोसिंथेसिस, और फोटोसिंथेसिस के दौरान जो रॉ मटेरियल बनता है वो कौन सा था, नाइट्रोजन और वाटर, नाइट्रोजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड,
कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर, कार्बन डाइऑक्साइड एंड ऑक्सीजन. तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर था. सेकेंड है द प्रोडक्ट ऑफ फोटोसिंथेसिस आर, फोटोसिंथेसिस में जो प्रोडक्ट बनेगा वो कौन सा है, कार्बन डाइऑक्साइड एंड ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड एंड ग्लूकोज, ग्लूकोज एंड ऑक्सीजन, स्टार्च एंड कार्बन डाइऑक्साइड. तो ग्लूकोज और ऑक्सीजन, ऑक्सीजन को तो वो एक्सपोज कर देंगे ना, और जो ग्लूकोज है वो इनकी बॉडी में एज अ रॉ मटेरियल काम करेगा. थर्ड एमसीक्यू है हमारे पास, फोटोसिंथेसिस मींस बाय लाइट. फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस जो है वो क्या कहलाएगा, फूड मेकिंग, कुकिंग, पुटिंग टुगेदर, क्रिएटिंग. तो पुटिंग टुगेदर था, यानी फोटो में लाइट था और सिंथेसिस मीन पुटिंग टुगेदर. तो फोटोसिंथेसिस पुटिंग टुगेदर, लाइट जो है वो पुट की जाएगी. फोर्थ है फ्लोएम आर द फूड कैरिंग ट्यूब अरेंज्ड इन बंडल्स. फ्लोएम किस लिए ज़रूरी हैं, या किस तरह की शेप्स में इनको अरेंज किया जाता है, सर्कुलर, ट्रायंगुलर, लॉन्ग या सीव ट्यूब्स की फॉर्म में. तो हम इसको सीव ट्यूब्स की फॉर्म में पढ़ा था कि फ्लोएम्स को सीव की फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है या बंडल्स की फॉर्म में अरेंज किया जाता है. एमसीक्यू नंबर 5 है, इनसाइड द सेल दैट कंटेन क्लोरोफिल मेक कार्बोहाइड्रेट. तो सेल जो है वो क्लोरोफिल पर मौजूद होता है, कार्बोहाइड्रेट्स पर है, और इसके अलावा किस पर वो प्रेजेंट है, स्टार्च, लीफ, बार्क या स्टेम. तो लीफ पे प्रेजेंट है. द एनर्जी फॉर कैरिंग आउट फोटोसिंथेसिस इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम, जो एनर्जी है फोटोसिंथेसिस में बनती है वो हासिल की जाती है किससे, क्लोरोफिल से, ऑक्सीजन से, सनलाइट से या कार्बन डाइऑक्साइड से. तो सनलाइट से एनर्जी जो है वो हासिल की जाती है. नेक्स्ट पे है 7 MCQs. ग्रीन प्लांट प्रोड्यूस कार्बन डाइऑक्साइड. जो ग्रीन प्लांट्स हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करते हैं किस टाइम में, ओनली एट नाइट, ओनली ड्यूरिंग द डे, ऑल द टाइम, नॉन ऑफ द टाइम. तो नाइट टाइम में इनका प्रोसेस नहीं हो रहा होता फोटोसिंथेसिस का, इसलिए ये ओनली एट नाइट, रात के वक्त में जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो प्रोड्यूस कर रहे होते हैं. डे टाइम में इनका फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस हो रहा होता है, इस वजह से ये डे टाइम में ऑक्सीजन को प्रोड्यूस करते हैं. नेक्स्ट एमसीक्यू नंबर 8 है, फोटोसिंथेसिस एंड रेस्पिरेशन वर्क इन डैश वेज. कितने वेज में फोटोसिंथेसिस और रेस्पिरेशन का प्रोसेस होता है, या किस तरह से होता है, ऑपोजिट, अनइक्वल, डिफरेंट या सेपरेट. तो डिफरेंट प्रोसेस या इसके वेज होते हैं फोटोसिंथेसिस के और रेस्पिरेशन के. नेक्स्ट है एक्सरसाइज में, राइट द फंक्शन ऑफ द फॉलोइंग. यहाँ पे हमें लीफ के पार्ट्स बता दिए गए हैं कि कौन कौन सा पार्ट है, उसका हमने फंक्शन बताना है. फंक्शन क्या है लीफ के उन पार्ट्स का. फर्स्ट पे है क्यूटिकल. क्यूटिकल क्या थी, रिड्यूस वाटर लॉस. ये वाटर के लॉस को रोकेगी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पानी जो है वो इसके अंदर से रिमूव ना हो, रिड्यूस ना हो. अगर जो लीफ के अंदर से प्लांट के अंदर से वाटर अगर लॉस कर जाएगा तो जो प्लांट है वो तो डिहाइड्रेट हो जाएगा. तो रिड्यूस वाटर लॉस. पानी को ज़ाया होने से बचाती है लीफ की अपर लेयर. सेकेंड है पैलेसेड मेसोफिल. पैलेसेड मेसोफिल का क्या काम था, कंटेन क्लोरोप्लास्ट एंड मैक्सिमम अब्सॉर्प्शन ऑफ लाइट एनर्जी. मैक्सिमम यानी ज़्यादा से ज़्यादा जो लाइट है उसको ये अब्सॉर्ब करेंगे. थर्ड पे है वेन. ये भी लीव का एक पार्ट है जो कि क्या करवाएगा, ट्रांसपोर्ट सिस्टम है ये एक.
जाइलम इसमें प्रेजेंट होंगे और फ्लोएम प्रेजेंट होंगे. जाइलम जो है वो डिलीवर करवाएगा किस चीज़ को, वाटर को. एंड फ्लोएम डिलीवर फूड, वो उसमें मिनरल्स वगैरह भी हो सकते हैं. लास्ट पे है हमारे पास स्पॉन्जी मेसोफिल. स्पॉन्जी मेसोफिल क्या है, इसका फंक्शन क्या था, इंटरचेंज गैसेस, यानी कि गैसेस को एक्सचेंज करवाएगा. कार्बन डाइऑक्साइड दैट आर नीडेड फॉर फोटोसिंथेसिस के लिए जितनी इन्हें कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत थी उतनी कार्बन डाइऑक्साइड को ये इंटरचेंज करवा लेगा सेल के अंदर. पेज नंबर 40 है, फिलिंग द टेबल. हमने टेबल को फिल करना है. नेम ऑफ ऑर्गन या सेल हमें बताए गए हैं यहाँ पे, किन में ये प्रेजेंट होते हैं, किस जगह पे ये प्रेजेंट होते हैं, और इसके अलावा इसका फंक्शन क्या है. रूट हेयर्स है सबसे पहले. रूट हेयर्स कहाँ पे प्रेजेंट होती हैं, तो ये प्लांट रूट्स में प्रेजेंट होती हैं, रूट्स के बिल्कुल टिप पे ये प्रेजेंट होती हैं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सरफेस एरिया घेर सके या उसको ले सके पानी की अब्सॉर्प्शन के लिए. तो प्लांट्स रूट्स में ये प्रेजेंट होती हैं. इसका फंक्शन क्या है, इसने अब्सॉर्प्शन करवानी है वाटर की. सेकंड है हमारे पास जाइलम सेल ऑर्गन. जाइलम किन में प्रेजेंट होता है, तो ये प्लांट्स में प्रेजेंट है. इसका फंक्शन क्या है, ये ट्रांसपोर्ट करवाएगा वाटर को. थर्ड वन है फ्लोएम. फ्लोएम भी प्लांट्स में प्रेजेंट है. ये ट्रांसपोर्ट करवाएगा फूड को. फोर्थ पे है क्यूटिकल. क्यूटिकल भी प्लांट्स में थी, लीव की सरफेस पे थी. और इसका फंक्शन क्या है, रिड्यूस वाटर लॉस, बहुत ज़्यादा पानी के लॉस को रोकेगा. फिफ्थ वन है हमारे पास मेसोफिल. मेसोफिल भी प्लांट्स में प्रेजेंट था जब हमने उसकी एक थिन स्लाइस देखा था, लीव का थिन स्लाइस. जब उसको पावरफुल माइक्रोस्कोप के नीचे देखा जाएगा तो हमें उसके ये सारे पार्ट्स नज़र आएंगे. मेसोफिल का क्या काम था, रोल प्ले इन फोटोसिंथेसिस. तो मेसोफिल काम करेगा फोटोसिंथेसिस में, ताकि प्लांट्स जो हैं वो अपनी फूड को प्रिपेयर कर सकें. यूनिट नंबर 3 है फोटोसिंथेसिस एंड रेस्पिरेशन इन प्लांट्स. इसके क्वेश्चन आंसर्स करने हैं. क्वेश्चन नंबर 1 है, वेयर डज मोस्ट ऑफ आवर फूड कम्स फ्रॉम.
कम्स फूड, ज़्यादा हमारी जो फूड है वो कहाँ से आती है? मोस्ट ऑफ आवर फूड comes from green plants, that have seeds from animals, that eat these plants. ज़्यादा फूड जो है वो ग्रीन प्लांट से आती है, जो कि सीड्स वगैरह एनिमल्स खाते हैं या प्लांट्स वगैरह को. सेकेंड क्वेश्चन है, वेयर डू प्लांट्स गेट द एनिमल एलिमेंट्स रिक्वायर्ड फॉर फोटोसिंथेसिस? प्लांट्स के अंदर ऐसे कौन से एलिमेंट्स हैं जो कि फोटोसिंथेसिस में उनकी ज़रूरत होगी? प्लांट्स गेट द एलिमेंट्स of photosynthesis through air and soil प्लांट्स को फोटोसिंथेसिस के लिए जिस चीज़ की ज़रूरत होगी वो एयर से भी लेंगे. एयर से वो क्या ले रहे थे? सनलाइट ले रहे थे, कार्बन डाइऑक्साइड ले रहे थे. सॉइल से क्या लेंगे? वाटर लेंगे और इसके अलावा मिनरल लेंगे. अब एयर है, प्रोवाइड कार्बन डाइऑक्साइड. एयर इन्हें प्रोवाइड करेगी कार्बन डाइऑक्साइड. सॉइल से ये क्या लेंगे? फ्रॉम द सॉइल प्लांट्स गेट वाटर एंड मिनरल्स. तो यहाँ पे उसने हमें कहा था कि एलिमेंट्स कौन से रिक्वायर्ड हैं फोटोसिंथेसिस में, तो कार्बन डाइऑक्साइड है और वाटर है, इसके अलावा मिनरल वगैरह हैं. तो जो ये कार्बन डाइऑक्साइड लेंगे ये एयर से ले लेंगे और जो मिनरल और वाटर था वो सॉइल से ले लेंगे. नेक्स्ट पे प्रोसेस है हमारे पास, थर्ड क्वेश्चन है, कंपेयर द प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन एंड फोटोसिंथेसिस. इन दोनों को कंपेयर करना है. जब हम कंपेयर करते हैं तो हमेशा उन दोनों को एक दूसरे के सामने लिखते हैं, ताकि कंपैरिजन जो उनमें फ़र्क वगैरह था, कंपेयर हम उसको कर रहे थे, हम लोग उसको इजीली बता सकें. पहले है हमारे पास रेस्पिरेशन. फूड एंड ऑक्सीजन are used while carbon dioxide and water produced it takes all the time a
अब जो रेस्पिरेशन है, फूड और ऑक्सीजन जो थे वो यूज़ होंगे, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर ये प्रोड्यूस करेंगे, और इसके अलावा ये प्रोसेस जो था ये ऑल टाइम होता है, यानी कि डे और नाइट दोनों टाइम में होगा। सेकेंड वन है हमारे पास फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस में क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर, यूज टू मेक फूड, फूड बनाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत होगी, साथ में वाटर की जरूरत होगी। मेक फूड एंड वाटर, इट टेक्स ओनली 1 day, ये प्रोसेस सिर्फ डे टाइम में होगा। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 3 है, कंपेयर द प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन एंड फोटोसिंथेसिस। रेस्पिरेशन का और फोटोसिंथेसिस का जो प्रोसेस है उसको हमने कंपेयर करना था, दोनों में हमने फ़र्क बताना था कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है। रेस्पिरेशन है और फोटोसिंथेसिस है। रेस्पिरेशन में क्या होता है, फूड और ऑक्सीजन जो है वो यूज़ की जाती है, वाइल कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर प्रोड्यूस। फूड और ऑक्सीजन को यूज़ करके कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर प्रोड्यूस किया जाता है, और ये जो प्रोसेस है ये ऑल द टाइम हो सकता है, यानी डे और नाइट दोनों टाइम में ये प्रोसेस हो रहा है। फोटोसिंथेसिस में कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर यूज होते हैं, फूड बनाई जाती है और वाटर बनाया जाता है। इट टेक्स ओनली डे टाइम, और फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस सिर्फ डे टाइम में होता है। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 में, व्हाट इज फोटोसिंथेसिस एंड व्हाई इट इज़ इम्पॉर्टेंट। फोटोसिंथेसिस क्या है और ये जो प्रोसेस है इम्पॉर्टेंट क्यों है। फोटोसिंथेसिस प्लांट्स यूज करेंगे इसमें यूज द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस, क्योंकि प्लांट्स को फूड बनाने के लिए ज़रूरत है ग्रीन पिगमेंट की या फूड की, तो वो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस करेंगे। टू मेक देयर ऑन फूड, यानी फोटोसिंथेसिस था जो, इज अ प्रोसेस इन विच प्लांट यूज कार्बन डाइऑक्साइड in which plants use carbon dioxide and water in the presence of sunlight to prepare food, और वो food किस form में होता है, glucose की form में and oxygen।
नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट डू प्लांट्स यूज ग्लूकोज फॉर? प्लांट्स ग्लूकोज को किस तरह से यूज करते हैं या किस लिए यूज करते हैं? ग्लूकोज दैट इज मेड in the green parts of plant, is used by the plant for producing energy for growth. जिस तरह से humans को energy की ज़रूरत होती है तो हम लोग food लेते हैं, तो plants भी glucose बनाएंगे, glucose बनाने के बाद उसको यूज़ कर लेंगे किस चीज़ के लिए, ग्रोथ के लिए और एनर्जी के लिए. नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 6, राइट केमिकल रिएक्शन फॉर फोटोसिंथेसिस एंड रेस्पिरेशन. फोटोसिंथेसिस और रेस्पिरेशन में कौन सा केमिकल रिएक्शन हो रहा होता है? तो फोटोसिंथेसिस में कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर प्लस सनलाइट, इन तीनों चीज़ों से ये क्या करेंगे? ग्लूकोज बनाएंगे, ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन, क्योंकि फोटोसिंथेसिस में ऑक्सीजन रॉ मटेरियल के तौर पर चला जाएगा और ग्लूकोज जो है उसको वो एज अ फूड यूज़ कर लेंगे या अपनी बॉडी में स्टोर कर लेंगे, जब इन्हें ज़रूरत होगी तो ये उसको यूटिलाइज कर लेंगे. सेकेंड है रेस्पिरेशन, इसकी इक्वेशन कैसे है? ग्लूकोज होगा यहाँ पे साथ में ऑक्सीजन होगी, इसका जब रिएक्शन दोनों का करवाया जाएगा वाटर कार्बन डाइऑक्साइड और साथ में एनर्जी प्रोड्यूस्ड होगी. नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 7, व्हाट इज द इम्पॉर्टेंस ऑफ सेलुलर रेस्पिरेशन? सेलुलर रेस्पिरेशन की इम्पॉर्टेंस क्या है यहाँ पे? ड्यूरिंग रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन में बेसिकली होता क्या है, इसमें फूड की ब्रेकडाउन होनी थी और उसको एनर्जी की फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है. ड्यूरिंग रेस्पिरेशन केमिकल ब्रेकडाउन ऑफ फूड फूड मटेरियल फूड मटेरियल इज कंक्लूडेड to provide energy for living things. जो जिंदा जानदार हैं, जिंदा चीज़ें हैं, लिविंग थिंग्स हैं, उन्हें फूड की ज़रूरत होती है. फूड की ब्रेकडाउन की जाती है केमिकल प्रोसेस से. केमिकल प्रोसेस से जब उसकी ब्रेकडाउन की जाएगी तो ये एनर्जी प्रोड्यूस करेगा जो कि सेलुलर रेस्पिरेशन का प्रोसेस कहलाएगा. नेक्स्ट पे हमारे पास क्वेश्चन नंबर 8, व्हाट डू प्लांट्स यूज ग्लूकोज फॉर? जो प्लांट्स हैं वो ग्लूकोज को किस लिए यूज़ करते हैं या उन्हें किस चीज़ के लिए चाहिए होगी?
glucose that is made in the green plants. Is used by the plant for producing energy for growth, कि growth के लिए इन्हें energy वगैरह चाहिए होगी. Next है हमारे पास question number 9. Why do leaves color change in autumn? जो leaves हैं वो autumn season में अपना color क्यों change करते हैं? तो हमने during रीडिंग इसको रीड किया था कि ऑटम सीजन में इसलिए प्लांट्स या लीव्स अपना कलर चेंज करते हैं क्योंकि उस दौरान फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस बहुत स्लो हो जाता है. तो जब फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस स्लो होगा तो ऑब्वियसली इनके अंदर क्लोरोफिल वगैरह कम होना शुरू हो जाएगा, रिड्यूस होना शुरू हो जाएगा. जब क्लोरोफिल ही इनमें कम है तो जो प्लांट्स हैं या जो लीव्स हैं उनका कलर चेंज हो जाएगा. लीव्स चेंज कलर in autumn because plants slow down the process of photosynthesis. क्योंकि फोटोसिंथेसिस का यहाँ पे प्रोसेस बिल्कुल स्लो था इसलिए ऑटम सीजन में लीव्स जो हैं वो अपना कलर चेंज करते हैं. नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 10. व्हाई आर द फंक्शन ऑफ जाइलम एंड फ्लोएम बंडल्स? व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ जाइलम एंड फ्लोएम बंडल? जाइलम और फ्लोएम का फंक्शन क्या है? Water carrying tubes are xylem, जो water को conduct करवाने के लिए tubes या veins present थी वो xylem bundles थी. And food carrying tubes are phloem bundles. Now our unit photosynthesis and respiration in plants is completed. I hope you will understand. आप इसको अच्छे से याद करिएगा. Okay, Allah Hafiz. लाइक करें, अपनी राय कमेंट करें, ऐसे ही मजीद वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे.